वालेकुम। आज मैं आपको अनबॉक्स करने जा रहा हूँ स्मार्ट वॉच। ये स्मार्ट वॉच है, ये कोई बैंड नहीं है। ये कोई एमआई बैंड नहीं, एमआई HRX एडिशनल बैंड कोई नहीं है। ये सिर्फ एक वॉच है। इसमें आपको मोबाइल फ़ोन के फीचर्स भी मिलेंगे और जो नॉर्मल वॉच होती है उसके फीचर्स भी मिलेंगे आपको। तो चलिए इसकी अनबॉक्स करते हैं। इसकी इन्फॉर्मेशन तो बॉक्स के ऊपर कोई नहीं लिख कर है, तो मैं चलिए अनबॉक्स करते हैं इसका पहला। चलो देखिए, आपको ऐसे टेप मिलती है वॉच। ओके, ये वॉच है, थोड़े से सेट लगते हैं। और हमें इसके साथ मिलता है USB टाइप, नॉर्मल, मैक्रो यूज टाइप है। देखिए, ओके, क्वालिटी तो ज़बरदस्त है। इसका नाम स्मार्ट वॉच है। और हमें इसके अंदर बैटरी मिलती है, जो इसकी बैटरी है 380 mAh की बैटरी है ये। फोकस, ओके, ठीक है। तो इसे सेट रखते हैं और कैसे यूज़ करना है ये लिखा हुआ है इसके अंदर, तो इससे कोई काम का नहीं है, हमें तो पता है। और ये वॉच है, देखिए। तो ये आप वॉच देख सकते हैं, कितनी बेहतरीन डिज़ाइन है इसका। और एक हमें प्रेस करने के लिए बटन भी दिया हुआ है। और ये स्क्रीन है, देखिए। इधर आपको कैमरा मिलता है, जो विजय कैमरा है। और ये आपको चार्ज लगाने के लिए, देखिए, ओके। और इसके जो बैंड है, इसकी क्वालिटी बहुत बेहतरीन लगी मुझे, बहुत ही फिट है और कंफर्टेबल होगा हाथ में पहनने के लिए, आपकी कलाई में। और बहुत वेट बहुत कम लग रहा है इसका मुझे, हैवी नहीं लग रहा है। तो बैटरी लगाने के बाद पता चल जाएगा कितना हैवी है। तो आपको ऐसा क्लिप मिलेगा, तो आप फिट करने के लिए आपके कलाई के माफ के लिए। ओके, तो हम इसका जो पीछे का पैनल है वो खोलते हैं, बैटरी वगैरह लगाते हैं और इसमें आपको क्या क्या आपको लगेगा वो बताता हूँ मैं। तो इधर आपको दिख रहा होगा निकालने के लिए, तो चलिए निकालते हैं। तो मैंने निकाल दिया है इसका टोपन। और देखिए, आपको दिखाता हूँ मैं, देखिए, SD कार्ड। और इधर SD कार्ड लगेगा, सिम कार्ड लगेगा, ओके। और इसके MI नंबर वो सब लिखा हुआ है। तो मैं बैटरी लगाता हूँ इसका। बैटरी है, इधर है बैटरी। नेट, ओके। चलो, बैटरी तो लग चुकी है हमारी, देखिए। तो मैं टोकन वापस से डाल देता हूँ उसका। ये जो बहुत ही फिट है, इधर आपको प्रॉब्लम होगी डालने के लिए। तो मैंने टोकन भी डाल चुका हूँ उसका। तो ऑन करता हूँ इसे, चलिए। ये जो पावर बटन है, अब आ चुका है एंड्रॉयड, देखिए चालू हो चुकी है, टाइम मेंशन कर दिया है। और इधर कॉल, मैसेज वगैरह लिखा हुआ है, देखिए। एक मिनट, हाँ आ चुका है, देखिए, फोकस, यस। ये सेटिंग,
ये सब लिखे हुए हैं इधर। कैमरा है, कॉल लगा सकते हैं आप। तो इंशाल्लाह आप तो पता चल रहा होगा। तो मैं इंशाल्लाह इसका वीडियो अगला अगला वीडियो बनाऊंगा पार्ट 2। तो इसके अंदर आपको कॉल्स के बारे में और कैमरा टेस्ट और सेटिंग्स सब बताऊंगा। तो बस ऐसे कलाई में डालना होगा आपको। ओके, नेट बस ऐसे कलाई में डाल के आप कर सकते हैं। तो ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल सब्सक्राइब कीजिए, अब्दुल टेक 4। तो ये चैनल नया बनाया है मैंने, तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए। और अगर आपको वीडियो के अंदर कोई भी आपको परेशानी आ रही होगी या मैं ऐसे बता रहा हूँ, अलग से बता रहा हूँ करके, मुझे माफ़ करिए। मैं फर्स्ट वीडियो बना रहा हूँ ये। तो अगर आप कुछ भी बताना है मुझे, तो कमेंट में बताइए और लाइक कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। अस्सलाम वालेकुम।